किसानों के हाल के बेहाल हैं। कल से बारिश हो रही है लगातार। ये मक्का और ये आगे सोयाबीन सारे खेत में पड़े हुए हैं। सारे लोगों से, पत्रकारों से मेरा आवेदन है, इस खबर को खोज चलाएं। ये आलमगढ़ का है। बहुत बारिश हो रही है कल से, आप देख सकते हैं इस प्रकार से पूरे खेत में मक्का पड़ी हुई है। राजस्व विभाग से भी निवेदन है, सर्वे कराए, किसानों को उचित मुआवजा दे।